व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आपका हमारे ब्रांड न्यू ब्लॉग में। आज हम आ चुके हैं अपने मामा के फार्म में। केरी का है पूरा, देखो दिखाता हूँ अभी। देख सकते हो यहाँ से लेके ये पूरा उस एंडिंग तक। ये रहा एक, ये मेरे फुई का मासी का लड़का है। जबान फिसल रही है बहुत। दिखाता हूँ, चलो आगे जाके। चलो केरी दिखाता हूँ, रुको। देख सकते हो। कमेंट में बताना आपको खानी है कि नहीं। कैसा लग रहा है ज़रूर बताना, लाइक करना ब्लॉग को। फार्म तो बहुत बड़ा है, हम थक जाएंगे सुबह तक, सुबह हो जाएगी। अभी तो बहुत बड़ा है, आगे भी। यहाँ से हम लोग केरी खाते हैं फ्री में। वहाँ पे बैठे हैं वो बहन, देख सकते हो। मामा के लड़के के साथ आए हम यहाँ पे बाइक पे। ये देख सकते हो। अभी तो पक्की नहीं है पूरी तरह से, पकने में अभी थोड़ी देर लगेगी, आधा महीना। बाकी तो कैसा लगा कमेंट में बताओ। सूरज दादा देखो, बहुत बड़ा है। चारों तरफ आम के झाड़ ही झाड़ है। खट्टे मट्टे आम। देख सकते हो यहाँ पे कितने सारे केले। आवाज आ रही है मेरी पवन, देखो। हमने खाई, फुल टेस्टी है, नेचुरल एकदम, कुछ दवा बवा नहीं डाली हुई। सिटी में तो दवा डाल के बेचते हैं, यहाँ पे फुल नेचुरल खाने की, हेल्थ को भी कुछ नहीं होता। देख सकते हो अभी तो कितनी यहाँ पे नीचे घास उग गई है, तब भी खत्म नहीं हुआ। मौसम कैसा है, एकदम सुहाना मौसम, सुहाना लड़का। आगे आगे जा रहे, खत्म ही नहीं हो रहा है ये तो। यहाँ पे देखो, चलाओ जलाया है यहाँ पे। कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आना है? मैं लोकेशन भेज दूंगा, कमेंट में बताओ। बहुत बड़ा है ये तो। अभी उस साइड तो हम गए नहीं है, सीधे सीधे चल रहे, तब भी इतना खत्म नहीं। मस्त एकदम ठंडा ठंडा यहाँ पे लग रहा है। और तो बस तो इतना है, आगे कितने बड़े बड़े आप देख सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे तो हम लास्ट में आए अभी। यहाँ पे जो बगीचा संभालते उनने बोला तब आए, वरना पहले यही शूट कर लेता। कोई नहीं, बड़ा ब्लॉग हो जाएगा थोड़ा। देख सकते हो सामने किसी की जमीन है,
ये रहा देखो, कितनी सारी है भाई, एक नंबर। ओ भाई यहाँ पे देखो पूरा बंच है। मौज करेंगे, फुल पक जाएगी फिर खाएंगे हम सब, फुल मजे। इतनी सारी है भाई, देख सकते हो, ये देखो ऊपर आम ही आम, आम की दुनिया। जिनको आम में इंटरेस्ट होगा उनको मजा आएगा, जिनको नहीं है वो उनका काम ही नहीं। व्लॉग देखना पर। और ये देख सकते हो, भाई साहब कत्ते जहर, ये रहा कत्ते जहर वाला। ये भी मेरे जितना ही है, 10th का वैकेशन चल रहा है। तो ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसे और अमेजिंग ब्लॉग्स देखने के लिए मेरी चैनल नीलदीप ब्लॉग्स को सब्सक्राइब कर दो और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ जिनको ब्लॉग्स देखना पसंद है। टेक केयर एंड बाय बाय।